वालेकुम दोस्तों एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू लाहौरी डॉग मार्केट। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। और ये है मेरा गूगल, जिसको आप जानते ही हैं। और आज मैं बहुत खुश हूँ अपने काम से, अपनी शॉप से, और अपना दूसरा मेरा एक छोटा सा मेडिसिन का भी काम है, उससे, अपने यूट्यूब से, अपने सब्सक्राइबर से। तो मैं आज उनको बहुत बड़ी ऑफर देने लगा हूँ, अपने सारे पेट्स की बहुत बड़ी ऑफर देने लगा हूँ। ये मेरा मेल, जो कि मेरे लिए बहुत ही कीमती है, ये मैंने 70,000 का लिया था, फिर मैंने इसका 60,000 अपने सब्सक्राइबर्स को कह दिया था। आज इस वीडियो के लिए मैं अपने सब्सक्राइबर्स के लिए ये ऑफर दे रहा हूं। वो कहते हैं ना, गुलाब खाब दवा जहर जाम क्या क्या है, गुलाब खाब दवा जहर जाम क्या क्या है, हम आ गए हैं, बता इंतजाम क्या क्या है, फकीर शाह कलंदर इमाम क्या क्या है, तुझे पता नहीं तेरा गुलाम क्या क्या है। तो ये आज मेरे सब्सक्राइबर्स को ऑफर है 55 भी नहीं, और इसके लिए ऑफर है 50,000 रुपए की। आप ये ले सकते हैं। एक बार अगर आप इसको देख ले, जब मैं इसको वॉक करता हुआ लेके आऊंगा, कोई भी इंसान इसको छोड़ेगा नहीं। इतनी खूबसूरत ये चीज है, इतने खूबसूरत, ये बिल्कुल शेर की तरह लगता है। और आज सिर्फ यही नहीं, मैं अपने तमाम पेट्स की एक बेहतरीन ऑफर लगाने लगा हूं अपनी जेब से। 20,000 में आप लोगों को गिफ्ट कर रहा हूं। इसके अंदर से 70,000 रुपए का मैंने लिया, एक मंथ मैंने इसको रखा, ट्रेन किया, बेहतरीन हो गया। अब ये मेरी एक आवाज में बात को समझता है, बैठ जाता है। और स्टड का मेल है ये। स्टड के लिए ये आपके लिए ऑफर है इस संडे की, 50,000 रुपए में आप ये मेल ले सकते हैं। इसके अलावा मेरे पास शिशु के 2 बच्चे हैं, मेल और फीमेल, आज उसकी भी ऑफर लगेगी। दोस्तों ये है मेरी टिकटॉक, जो कि बिल्कुल टेम हो गई है मेरे पास। इसको तकरीबन 1 मंथ हो गया मेरे पास, और ये महीने की थी जब मैं लेके आया हूं। अब ये 2.25 मंथ की हो गई है। 0 साइज है अभी भी इसका। और ये बहुत ही मेरे कहने के मुताबिक अपना नाम पहचानना, बैठ जाना, बाइक से बुलाओ तो खुला रखना, इसको कोई टेंशन नहीं है। इसका कोई वो बाइट बुइट वाला सीन नहीं है, कोई चक्कर नहीं है। अभी ये टेम हो सकती है, जिस तरह आप चाहें उस तरह टेम हो सकती है। और कान देख लें, फेस देख लें, इसके एक्टिवपन देख लें। उधर देखो टिकटॉक उधर देखो, ये चेक करें आप। ये मैंने छोड़ी हुई है, कोई अल्हम्दुलिल्लाह इसका वो नहीं है, पूछे इसकी वो कर रही है। तो ये बेहतरीन चीज है। आज तक ये मैंने ली थी 45,000 में। आज तक मैंने इसकी ऑफर लगाई, सबसे पहले मैंने 50 लगाई थी, फिर 45 लगाई, फिर 40 लगाई। आज मेरी खुशी के अंदर 35 भी नहीं, आप इसको ले सकते हैं 30,000 रुपए में। ये सिर्फ आज की मेरे सब्सक्राइबर्स की ऑफर है। बेहतरीन एक्टिव चीज, वुली कोट के अंदर, प्योर साइबेरियन हस्की, आप ये ले सकते हैं। मेरी टिकटॉक को, इसका नाम मैंने टिकटॉक रखा है, ये आप ले सकते हैं सिर्फ और सिर्फ 30,000 रुपए के अंदर। मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। अब आपको शौक करवाते हैं अपने शिजू पेयर का, जो मैंने लिया था, उसके बाद फिर चलते हैं मार्केट। दोस्तों ये है मेरे शिजू, और ये शिजू के अंदर ये फीमेल है। ये गोड चेक कर ले इनका। ये अभी तकरीबन कुछ 36 दिन के बच्चे हैं, और ये मेल है। ठीक है जी, ये फीमेल है, ये मेल है। ये मैंने लिया है पिछले संडे को 50,000 रुपए का पेयर। मैं आपके लिए क्या करूं बताएं? 45 कर दूं, 40 कर दूं? जाओ यार। अगर किसी ने, मेरे सब्सक्राइबर्स ने, क्या याद करोगे, 3 तरह की कैटेगरी के यूट्यूबर होते हैं। पहली कैटेगरी जो जाके वीडियो बनाने के पैसे लेते हैं कैनल के ऊपर। दूसरी कैटेगरी जो कि देख ले कितना एक्टिव है, वो हाथ में खड़ा नहीं हो रहा वो। दूसरी कैटेगरी वो होती है कि गए किसी चैनल पे और अपना नंबर लगा दिया, और फिर जो चीज सेल हुई उसमें अपनी प्रॉफिट रख ली। लेकिन मैं ऐसा नहीं करता। मैं जो चीज मुझे प्यारी लगती है, ये फीमेल की पोनी आप देखे मैंने की है, ये कैसे की है, तो क्या नाम लेते हैं, ये हर वक्त हंसते खेलते फिरते घूमते रहते हैं। ये बिल्कुल बिल्ली जितने बच्चे हैं, और अभी तकरीबन 36 दिनों के हैं, और ये इतने ही रहेंगे, छोटे ही रहेंगे। शिजू हमेशा छोटे ही रहते हैं। ये टॉय ब्रीड होती है, और ये सिर्फ घर में रखने के लिए, ये आप सीढ़ियों पे रख ले, कमरे में रख ले। ये बच्चों के लिए बेहतरीन गार्डियन भी हैं, और कोई भी दूसरा शख्स देखेगा तो आपको बता देंगे, या दरवाजे पे आएगा तो आपको बता देंगे। ये उस हिसाब से ब्रीड है। आपने मेरी चंद वीडियो पहले देखा होगा कि ये शिजू एक भाई के पास था,
उसने 40,000 रुपये एक बच्चे का मांगा था। मैं अपने सब्सक्राइबर्स को ऑफर देता हूं 35,000 में आप पेयर ले सकते हैं। ये पेयर जाओ यार, पेयर लेना है, मेरी तरफ से गिफ्ट है आप सबको 20,000 रुपए का। आप पेयर 30,000 में पेयर ले सकते हैं जिसने पेयर लेना है, और जिसने एक पीस लेना होगा, यानी किसी को मेल चाहिए या किसी को फीमेल चाहिए, तो वो उसके लिए ऑफर ये है कि 20,000 में वो एक पीस कोई भी ले सकता है। मैं अपनी जेब से पैसे दे रहा हूं। ये होता है कि अपने सब्सक्राइबर्स के लिए, सिर्फ मुझे लालच अपने सब्सक्राइबर्स की है कि मेरे सब्सक्राइबर्स बढ़ जाए, और जिसके बाद ये चीज जाएगी वो मुझे दुआएं देगा कि इतनी हेल्दी और एक्टिव चीज मिली है, वो 100 लोगों को आगे बताएगा और मेरा अल्हम्दुलिल्लाह चैनल ग्रो करेगा। मुझे सिर्फ अपने चैनल ग्रो की लालच है और किसी चीज की लालच नहीं है। अब चलते हैं मार्केट और देखते हैं मार्केट में कौन कौन सी ब्रीड आई है सेल होने के लिए, और अगर मुझे कोई चीज मिली तो वो भी आपके लिए ले आएंगे। तो चलते हैं मार्केट और आपको शॉक करवाते हैं जी। तो जी दोस्तों, ये मैं लेके आया हूँ अपने सब्सक्राइबर्स के लिए अभी अभी। ये मुझे बहुत प्यारी क्यूट लग रही थी, ली तो मैंने अपने गूगल्स के लिए है, लेकिन अगर आप ये लेना चाहें, अगर आप में से ये कोई लेना चाहता है इसको, तो मैं इसकी फर चेक कर ले, कितनी खूबसूरत है। ये अभी जब चलती है ना, तो ये चलने में ये चेक कर रहे हैं आप, यहां से चेक करें, शौक करें इसका। ये जब चलती है ना तो इतनी को प्यारी लगती है। ये मुझे ये बहुत प्यारी लगी, बहुत क्यूट लगी, तो मैंने ये अपने सब्सक्राइबर्स के लिए ले ली। ये मैंने ली है 35 में, ठीक है जी। और मेरी तरफ से आप लोगों को डिस्काउंट है इसका, जैसे मैंने सब अपने उस पे लगाया है, 10,000 रुपए का डिस्काउंट है इस पे आपको। आप ये ले सकते हैं मुझसे 25,000 के अंदर। 6 मंथ की फीमेल है और ये ब्रीडर फीमेल है, और अभी ब्लू आइज के अंदर है ये। 6 मंथ के अंदर बहुत ही क्यूट, बहुत ही प्यारी, ये आप देख सकते हैं इसको। आपकी जात के लिए मैं अपना 10,000 रुपए जेब से डाल रहा हूं, अभी अभी लेके आया हूं, अभी अभी आपको मिल जाएगी 25 के अंदर आपको ये मिल सकती है। दोस्तों, एक और आपके लिए गिफ्ट लेके आया हूं मैं, ये ब्लैक कलर के अंदर लैब्राडोर फुल साइज के अंदर। बेचारा अभी जरा माड़ा है, कमजोर है, तो ऊपर से एक और ट्रेजेडी हो गई मेरे साथ। मैंने इसको रिक्शे में बांधा, वो रिक्शे वाला कोई अनाड़ी था, तो वो चलते चलते रिक्शे के अंदर से इसने छलांग मार दी। तो खैर इसको ज्यादा वो कोई, अल्लाह का शुक्र है कि इसको कोई टूटा नहीं है, कोई चीज हल्की फुल्की सी खराश आई है, वो मैंने ट्यूब लगा दी है, तो वो इंशाल्लाह ये ठीक हो जाएगा। ये फुल एप्पल फुल ब्लैकी के अंदर है, फुल एक डॉट नहीं है वाइट का, चेक कर लें आप। और ये फुल साइज हाइटेड और बेहतरीन चीज मुझे लगी। ये मैंने 25 का लिया है। इसकी भी अपने भाइयों के लिए ऑफर है मेरी, 22,000 के अंदर आप ले सकते हैं इसको। इसको स्क्रैच लगे है, ट्यूब मैंने लगा दी है, कोई चीज छूटी नहीं है, चलने फिरने में बेहतरीन है। ये ब्लैक लैब्राडोर के अंदर मेल तकरीबन ये 2 साल का हो गया है, स्टड के लिए बेहतरीन है, फुल ब्लैक है। 22,000 के अंदर ये भी मेरी तरफ से आज के लिए ऑफर है आपको। मार्केट में हो आया हूं, और वीडियो पसंद आए प्लीज लाइक कर दिया करें, शेयर कर दिया करें, सब्सक्राइब कर दिया करें। थैंक यू सो मच जी गाइस। शौक कर लें एक जबरदस्त ब्रीड का, और ये हमारे लेके आए हैं अली भाई। कैसे हैं आप? तबीयत ठीक है आपकी? सब खैरियत? आज काफी अरसे बाद नजर आए हैं आप, 1 मंथ हो गया तकरीबन, 1 मंथ के बाद मार्केट आए हैं। चीज ये बड़ी ब्रीड लेके आते हैं, छोटी ब्रीड नहीं लेके आते। ये मेरे ख्याल से सैंड बर्नार्ड है, सैंड बर्नार्ड है जी, ये फीमेल है। और आप देख रहे हैं कि वो संभालना जो है ना, वो फिर अली भाई का ही काम है इसको। और ये कोई पावरमैन बंदा ही ले सकता है, जिसने गार्डनिंग के लिए रखना हो, या किसी के अच्छा यानी कि जो पावरफुल बंदा हो, ये पावरफुल ब्रीड है उसके लिए। और ये फीमेल है, और कितने मंथ की है ये? 18 मंथ की। इसने कोई पहले ब्रीड की है? एक ब्रीड कर ली है इसने, और हाइट बहुत अच्छी खासी है, फेस बड़ा ज़बरदस्त है बहुत। और वो संभालना जो है ना इसको, वो मजाक नहीं है, वाकई उसको संभालना मजाक नहीं है। अच्छा अली भाई, वैक्सीन कार्ड आपने खुद की होगी या पहले हुई भी थी? नहीं, पहले ही की होगी, जिन्होंने रखी हुई थी, आपने तो बस परचेज करके सेल कर रहे हैं। अच्छा अली भाई, क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी? 1,10,000। ठीक है, और ये देनी कितने की है यार? स्पेशल जिसका आपको पता है हमारे चैनल पे आपको चीज़ बिक जाएगी। मेरा मन तो लास्ट तक था। नहीं, स्पेशल करें, बिल्कुल गुड ऑफर लगा दो आज यार। देखो मेरी चीज़ नहीं है, अच्छा। मेरी पर्स
85 में कर लेना, ये देख लें आपको। अभी आप 85 कह रहे थे, फिर 95 कह रहे हैं। यार सुने, मैं आपको ये नहीं कहता कि आप 50 करें 60 करें, मुझे पता है कि आपने भी चीज़ महंगी ली होगी, चीज़ है भी महंगी, वो ब्रीड भी महंगी है। मैं आपसे इतनी रिक्वेस्ट करता हूँ कि हमारे चैनल के लिए आपने इसको करना है 80,000। ये स्पेशल डिस्काउंट है, आज महीने बाद लोगों को गिफ्ट दे दो, समझ लो आप फ्री दे रहे हो हमारे चैनल के लिए। 90 कह रहे हैं जी अली भाई, मैंने 80 कह दिया। आपने प्यार मोहब्बत से रिक्वेस्ट से इनसे तरले मिनते करके 80 का ले लेना है। मौसम बहुत प्यारा है आज। और मोबाइल नंबर बताएं अली भाई। 0308 9341 897। ले जी, मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। ये फीमेल सैट बर्नार्ड की 18 महीने की ये आपको मिल जाएगी 80,000 के अंदर। उन्होंने 90 का है, कमी पेशी करवा के प्यार मोहब्बत से आपने इनसे ये चीज़ ले लेनी है। कोशिश करें जाके इनके पास चेक करके चीज़ ले लें। वो इस टाइम जो है ना वो मदहोश हो रही है कि बस मैं भागूं, मैं खोलूं भी। जी दोस्तों, शौक कर लें ब्लैक जर्मन शेफर्ड का। मेल के अंदर कान खड़े हैं, ट्रिमिंग की हुई है, इन्होंने वैक्सीन खुद की है। और ये हमारे भाई लेके आए हैं। सर कैसे हैं आप, तबीयत ठीक है? ये अक्सर आप वीडियो के अंदर इनको देखते होंगे, ये चीज़ लेके आते ही हैं। और ये तकरीबन कितने मंथ का है? ये 4 मंथ का बच्चा है। 4 मंथ का मेल है, फीमेल है? मेल है। अच्छा जी बॉस, वैक्सीन कार्ड मौजूद है इसका या आपने खुद की है? कार्ड है, कार्ड है। सर बच्चा प्यारा है, लेकिन अभी कोड निकल रहा है, अभी कंफर्म नहीं कह सकते कि कोड इसका क्या है। अच्छा सर, क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी? डिमांड तो 65 का। ठीक है। और ये हमारे चैनल के लिए मिलेगा कितने का? आपके चैनल पे 55 फाइनल। यार स्पेशल, कोई स्पेशल देखिए जी दोस्तों, मुझे जो जितनी इसका अंदर समझ आ रहा है, कोड के अंदर, खूबसूरती के अंदर मुझे समझ आ रहा है 40,000 के अंदर। लेकिन भाई की चीज़ है, कमी पेशी आपने करवानी है। अब आपने इनसे प्यार मोहब्बत करना है कि ये कितने का होना चाहिए। मैं नंबर आपको ले देता हूँ, मुझे जो समझ आ रहा था मैं बगैर कोई डरे आपको रेट दे रहा हूँ। मोबाइल नंबर बताएँ। 0316 40 8 60 885। ले जी, मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। जिस भाई को भी ये जर्मन शेफर्ड ब्लैक कलर के अंदर मेल पसंद हो, मैंने 40,000 का है, उन्होंने 55 का है, यानी उनका जेन 50 तक का है। मैंने अपनी तरफ से बेहतरीन रेट कह दिया है। जिस भाई को भी चाहिए हो कॉल करके प्यार मोहब्बत से रिक्वेस्ट से इनसे ले लें। दोस्तों शौक कर लें, ये पूडल और शिट्ज़ू के क्रॉस के अंदर बच्चे हैं। यानी कि ना ये पूडल है ना ये शिट्ज़ू है, ये दोनों की क्रॉसिंग के अंदर है। बाप पूडल है या माँ पूडल है? इसकी माँ पूडल है, बाप शिट्ज़ू है। बाप शिट्ज़ू है, माँ पूडल है। अब ये देख लें ब्लैक कलर के अंदर हैं, अभी वो सो रहे हैं। यानी 1 मंथ के हैं ये? नहीं, 1.5 मंथ के हैं। लेकिन अभी तक यार ये इतने वो एक्टिव नहीं है जो होने चाहिए। ये देखें जी, एक जो है ना वो शिट्ज़ू की तरह लगता है और एक जो है वो पूडल की तरह लगता है। ये होता है माँ बाप अगर चेंज हो तो फिर। अच्छा सर, इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं आप? 25,000 जोड़े का कह रहे हैं। 25,000 रुपया भाई जोड़े की डिमांड कर रहे हैं। पूडल और शिट्ज़ू के क्रॉस के बच्चों के अंदर ब्लैक के अंदर ब्लैक और गोल्डन, ब्लैक और गोल्डन के अंदर हैं जी ये डिमांड। मोबाइल नंबर बताएं। 0323 47 22 99 ले जी, मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। जिस भाई को भी ये क्रॉस के बच्चे चाहिए हो पूडल और शिट्ज़ू के, वो इनसे रब्ता करके कॉल करके ले सकता है जी। दोस्तों शौक कर ले एक बिगियाड़ी का, आपको फीमेल है। और जो अक्सर लोग मुझे जो है ना वो यूट्यूब पे कह रहे होते हैं कि जी हमें बिगियाड़ी चाहिए रखवाली के लिए, गाँव के लिए, और अपने जो है ना वो क्या कहते हैं उसको यार, फार्म हाउस के लिए, या कोई उनका जो वो होता है जिसमें उन्होंने गाय भैंसें वगैरह रखी होती हैं उसके लिए, रखवाली के लिए। तो ये बिगियाड़ी है, फीमेल है। कितने मंथ की है ये? तकरीबन 6 मंथ। 6 मंथ की है जी। ये 6 मंथ की ये फीमेल है। ये इसका फेस चेक कर लें। अच्छा बॉस, क्या डिमांड कर रहे हो यार इसकी? है क्यों? 55 वैक्सीनेशन कंप्लीट है इसकी। ठीक है। और ये मिलेगी कितने की? यार आपके रेफरेंस कॉन्टैक्ट करेगा? यार नहीं, आप बड़े प्यारे भाई हो, कांटेक्ट तो कर लेगा, लेकिन यार वो बताओ कि ये मिलेगी कितने की? अगर कोई आपके रेफरेंस से करता है कॉन्टैक्ट तो उससे मोहब्बत पूरी करेंगे। कितने की? ये कर देंगे भाई 45 की फाइनल कर देंगे। यार मेरे हिसाब से ना अब ये ज़्यादा से ज़्यादा भी मेरे हिसाब से ये 25 से ऊपर नहीं होनी चाहिए यार कितने की लगा रहे हैं?
वो भाई 30,000 कह रहे हैं, मैंने 25 का है। ले जी 20 से 25 तक मेरी ऑफ़र है, बाकी आपने प्यार मोहब्बत से करना है। इनके पास एक पूडल की फ़ीमेल है, वो भी शौक कर लें, उसके बाद मैं इनका नंबर आपको लेके देता हूँ। ले जी दोस्तों, शौक कर लें एक पूडल फ़ीमेल का। ये पूडल है, वाइट कलर के अंदर है, इसके साथ का मेल भी था, वो सेल हो गया है, ये फ़ीमेल रह गई है। और ये भाई डिमांड कर रहे हैं जी इसकी 30,000 रुपया। और यार ये फ़ाइनल मिलेगी कितने? भाई आपके एयरफोन से अगर कोई कॉन्टैक्ट करता है तो मोहब्बत तो आप कर लेते हैं, लेकिन कितनी मोहब्बत करेंगे? 25 कह रहे हैं जी। ले जी मेरी तरफ से रिकमेंडेड ऑफ़र जो है इसकी वो 20,000 के अंदर है। फेस चेक कर लें, 20,000 में ये फ़ीमेल वाइट कलर के अंदर आप ले सकते हैं। मोबाइल नंबर अब मैं आपको लेके देता हूँ, मोबाइल नंबर बताएं। 0314 86 98 836। ले जी मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। जिस भाई को भी ये चाहिए हो, वो बिगयाड़ी जो है वो 20 से 25 तक का होना चाहिए, और ये अराउंड 15 से 20 तक का आप ले सकते हैं। ये पूडल है, शिजू का रेट थोड़ा सा ज़्यादा होता है, पूडल का भी अच्छा रेट होता है, और वाइट कलर के अंदर तो फिर चीज़ लोग ले ही लेते हैं, कोशिश बच्चे लेते हैं लोग, लेकिन फिर भी इस साइज़ के अंदर ये बनती है। तो ये 15 से 20 के दरमियान आप ले लें, इनसे कॉल करके आज ही ले लें। जी दोस्तों, शौक कर लें जर्मन शेफर्ड। ये भी मुझे बिगयाड़ी टाइप का लग रहा है, लेकिन वो कह रहे हैं जी प्योर है। अब ये आपने बताना है, क्योंकि स्कोप लेंथ सीधी है, कोट इसका अभी टेढ़ा मडंगा यानी कंघी नहीं की हुई, शायद इस वजह से लग रहा होगा। नला धुला के ज़रा साफ़ सुथरा हो जाएगा ये। अब ये आप फ्रंट से भी शौक कर लें इसका। और ये आगे जो इसका वाइट कलर का निशान है ना, ये इसको बता रहा है कि ये थोड़ा सा वो है। अच्छा बॉस, ये कितने मंथ का है? मेल है फीमेल है? फीमेल है। कितने मंथ की है ये? पौने 3 साल की है ये। अच्छा, और क्या डिमांड कर रहे हैं सर इसकी? 45,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। और ये मिलेगी कितने की? 35,000 रुपया भाई कह रहे हैं। ले जी अब 3 साल एज है, थोड़ा सा वो भी आ जाता है। मेरी तरफ से जो रिकमेंडेड ऑफ़र है वो है इसकी 25,000 में आप ले सकते हैं। बाकी आपने कमी पेशी करवानी है भाई से कॉल करके, चीज़ चेक करके लेनी है। मैं हमेशा कहूँगा चीज़ चेक करके लिया करें। मोबाइल नंबर बताएं सर। 0326 46 41 318। ले जी मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। ये 3 साल की फ़ीमेल, हाइट कोई इतनी बड़ी नहीं है, नॉर्मल हाइट है, तो घर में रखवाली रखूली के लिए ठीक है। तो बस ये 25 तक की समझ में आती है, इतने की आप ले सकते हैं। तो जी दोस्तों, शौक कर लो एक लैब्राडोर का, जिसका आगे नाम भी लिखा हुआ है, जगह के नाम का ये इसका स्टिकर भी लगा हुआ है नीचे से। और ये मेल है, और तकरीबन वो भाई कह रहे हैं 15 मंथ का, लेकिन मेरे हिसाब से इसकी एज 2 साल से ऊपर है। और लेकिन है बहुत हेल्दी है, और शॉर्ट टेल के अंदर है। हेड जो है वो भी इसका एप्पल हेड है, प्यारा है, खूबसूरत है। खा के मोटा हुआ है ये, हेल्दी हुआ है ये खा के। तो ये अक्सर लोग होते हैं वो घर में खाना डाली जाते हैं, रोटी खाना जो सालन जो बचता है वो डाली जाते हैं। तो ये इतने प्यारी चीज़ के अंदर है। अच्छा बॉस, क्या डिमांड कर रहे हो यार? इसकी तो मैं 12 में से 60,000। अच्छा, और ये मिलेगा कितने का? ये आपके कहने में मिलेगा 50,000। ये नहीं होता यार, ऐसे नहीं, सही प्यार वाला रेट स्पेशल। देखो आपके किसी कस्टमर को मैं चीज़ देता नहीं हूँ, मुझे मेरी चीज़ पहले बिक जाती है। वो अल्लाह का शुक्र है, बिक जाती होगी। कोई बात नहीं, आप रेट आप अपनी मर्जी का दे। नहीं यार, अच्छा सा रेट, प्यारा सा, फाइनल 50,000 फाइनल कर दूँगा यार। आप ज़्यादा नहीं, 50,000 से मैं कम नहीं कर रहा। ये मेरे हिसाब से ना बॉस, आपने इसको करना है 40,000, ज़्यादा नहीं मैं कह रहा। आपके लिए 40,000 का कर दिया, ठीक है? चले जी, मेहरबानी, शुक्रिया। मोबाइल नंबर बताएं। मैं इधर ही भेजूंगा। मोबाइल नंबर बताएं। 0335 0335 072 072 8825। 8825। ले जी मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। जिस भाई को भी ये जगह का शौक हो वो इनसे ले सकता है 40,000 रुपये में। वैसे लैब्राडोर का रेट जो है वो 25-30 होता है, लेकिन जो है ना ये थोड़ा हेल्दी है, इस वजह से मैंने ये रेट कह दिया। ऊपर से वाइट है, यानी वाइट प्योर वाइट नहीं है, क्रीम, वो क्या कहते हैं इसको, क्रीम कलर है, फ़ोन क्रीम कलर के अंदर है। तो ठीक है, इतने में ये समझ में आता है, आप ले सकते हैं। दोस्तों शौक कर लें एक और फीमेल का। ये फीमेल काफ़ी माड़ी है। और बॉस ये कितने साल की है? 2 साल की? 2 साल की है जी ये फीमेल। और वैक्सीन तो आपने नहीं लगाई होगी, घर में ही रखा होगा, खुला छोड़ा होगा। क्या डिमांड कर रहे हो यार इसकी? 20,000 रुपये डिमांड कर रहे हो। और ये मिलेगी कितने की?
नहीं यार, कुछ स्पेशल डिस्काउंट बताए हमारे चैनल के लिए। 15,000 रुपया भाई कह रहे हैं। ले जी मेरी तरफ से जो रिकमेंडेड है ये 10,000 रुपये में आप ले सकते हैं घर की रखवाली के लिए या बच्चे बुच्चे निकलवाने के लिए। इतने पैसों में ये बनती है जो मेरी समझ आ रहा है। बाकी आपने कमी पेशी से करवानी है। मोबाइल नंबर मैं आपको लेके दे रहा हूँ, मोबाइल नंबर बताएँ, बनाएगा तो चीज़ बिकेगी। बताएँ। 0306 4577 423। ले जी मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। जिस भाई को भी चाहिए हो कॉल करके रब्ता करके आप इनसे ले सकते हैं। 10,000 रुपये में ये मेरी तरफ से बिल्कुल रिकमेंडेड है। एज ज़्यादा है लेकिन रिकमेंडेड चीज़ है। दोस्तों शौक कर लें एक पूडल का। ये पूडल है, इसकी बाल कटिंग हुए थे, अब दोबारा आ रहे हैं इसकी, यानी कि प्रॉपर दोबारा से इसके बाल निकल रहे हैं। अच्छा बॉस ये मेल है ना? मेल है। कितने मंथ का हो गया ये हो गया 1.5 साल। 1.5 साल का। क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी? इसकी है 20 है। 20,000 डिमांड है। और ये मिलेगा कितने का फाइनली? ये आपके लिए मिल जाएगा यार, स्पेशल कर दो। यहाँ नहीं बिकता तो चलो बिक जाए आपका। मैं फ्रेंड से आपके चैनल के लिए ना, आपके चैनल के लिए 12,000 का दे पूरा 10 करना है आपने। ये हमारे चैनल के लिए 10,000 रुपये में आपने ये देना है। यहाँ से देख लें कि ये 1.5 साल का मेल है। और मोबाइल नंबर बताएं सर। 0322 00 508 14। ले जी मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। जिस भाई ने भी ये पूडल 1.5 साल का ये देखे बात सुन रहा है, समझ रहा है, समझदार तो होते हैं ये। और छोटी ब्रीड के अंदर रखवाली के लिए ठीक है। 10,000 रुपये में इतने में मुझे समझ आती है, तो इतने में आप ये ले लें। आज ही कॉल करके इनसे आज ही ले लें। दोस्तों शौक कर लें एक जर्मन शेफर्ड मेल का। और कितने मंथ का है बॉस ये? 4 महीने का बच्चा है जी। कान खड़े कर लिए हैं इसने। और आप कहते हैं जी जर्मन शेफर्ड का शौक कराओ, लेकिन जर्मन शेफर्ड के आप पैसे भी सुने आप। सर क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी? 1,30,000 रुपया नॉन कैटेगरी के अंदर। नॉन कैटेगरी के अंदर 1,30,000 रुपया इसकी डिमांड है। और ये मिलेगा कितने का? ये भाई मैंने हमारे चैनल के लिए स्पेशल डिस्काउंट बताएं। आपके लिए 1,10,000 यार मैं ज़्यादा नहीं कहता, होना तो ये 50-60 का चाहिए, लेकिन चले आपका दिल खुश करने के लिए वो समझ गए होंगे। एक मिनट इसको चलाइएगा ज़रा। स्कोप लेंथ सीधी है, कोई इतनी क्रॉप में नहीं आ रही ना, टांगे इतनी ज़्यादा वो है। बस ठीक है, बच्चा अच्छा है। लेकिन मेरे देखें जी, मैं अपने पर्सनल अपना ओपिनियन दूं तो ये होना चाहिए बच्चा 60,000 रुपये का। लेकिन भाई का जो इस टाइम ज़हन है ना वो है तकरीबन 80-90 का। चलें बाकी आप फ़ोन पर रब्ता करके बात कर लीजिएगा, वीडियो वगैरह मंगवा लीजिएगा, देख लीजिएगा। वो आपने करना है। आप जर्मन शेफर्ड नॉन कैटेगरी के अंदर आप खुद ही रेट सुन लें। मोबाइल नंबर बताएं सर। 0344 4491 517। ले जी मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। जिस भाई को भी चाहिए हो कॉल करके रब्ता करके आप इनसे ये ले सकते हैं। दोस्तों शौक कर लें हमारे शराज साहब आज बड़े अरसे के बाद ये सोन बहादुर में ये सिर्फ कूलर में रहते हैं। ये गर्मियों में घर से बाहर नहीं निकलते, इनको मना किया हुआ है अम्मी अब्बू ने कि घर से बाहर नहीं जा रहा। यार गर्मी है ना, वो मसला ये है। बाकी ये एक पपी लेके आए हैं, ये फीमेल है जी ये। और ये स्पेशल डिस्काउंट के अंदर आज ऑफर लगा रहे हैं भाई। शराज साहब कितने की फीमेल है? 10,000 रुपया भाई ने कह दिया। बाकी मोहब्बत प्यार आप इनसे, वैसे ही उन्होंने इतना प्यारा रेट कह दिया 10,000 रुपया यार। 9 बैस किए बगैर 10,000 कह दिया। 8,000 रुपया कह दिया। लो जी क्या बात है शराज साहब, मेहरबानी आपकी। एक वैक्सीनेशन हुई है, एक वैक्सीनेशन भी हो गई है और एक्टिव है, हेल्दी है। क्या बात है। ओए होए होए होए। 8,000 रुपये में यार बनती है, फ्री है। मेरी समझ में 8,000 रुपये में आ रही है। ले जी अच्छा जी शराज भाई मोबाइल नंबर बताएं। 0301 9496 145। ले जी मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। ये छोटी सी फीमेल ये आपको मिल सकती है सिर्फ और सिर्फ 8,000 रुपये में। ये संडे की स्पेशल ऑफर है और ये आप इस संडे ले सकते हैं। वो दोस्तों शौक कर ले एक जर्मन शेफर्ड ब्लैकी का। और ये लेके आए हैं हमारे अमिश भाई। सर कैसे है? आज डॉग भी ब्लैक और आपने भी ब्लैक शर्ट की टी शर्ट पहनी हुई है। बाल भी काले, दाढ़ी भी काली, शर्ट भी काली, दिल तो काला नहीं है ना? अच्छा जी अमिश भाई ये ब्लैक फीमेल है मेल है? मेल है। बहुत प्यारी स्कोप लेंथ है इसकी, बहुत प्यारा लग रहा है। अमिश भाई ये
क्या डिमांड कर रहे हैं इसकी? यार ये ना 90,000 रुपये इसका रेट है। ठीक है, और मिलेगा कितने का? फाइनल 85,000 तक है। 85 तक का ज़ेन है भाई का। ले जी मेरी तरफ से जो रिकमेंडेड ऑफर है वो है तकरीबन कोई 70 to 75। बाकी प्यार मोहब्बत आपने करना है भाई तो ना ही करेंगे, हमेशा ना ही करेंगे 70 to 75। अच्छा जी आपके इनके पास बेबी भी है तो बेबी का शौक करवा के फिर आपको नंबर लेके जी। दोस्तों ये है शराज अमिश भाई के पास जो है ये आज मेल है फीमेल है? मेल है, लॉन्ग कोट के अंदर मेल है जी ये। और ये आज भी अपने जैसा है ब्लैक टेन और अभी बिल्कुल स्कोप लेंथ बहुत प्यारी है। अभी स्मार्ट है, ज़रा थोड़ी सी मेहनत और करनी है इसके ऊपर, बच्चा है और थोड़ी सी मेहनत भी होनी है। थोड़ा खाओ पीओ ये ज़रा बनेगा तो फिर ये एक्टिव होगा। है जर्मन शेफर्ड प्योर है, ये तो बात नज़र आ रही है, आंखों से ही नज़र आ रही है। शौकीन लोग भी समझ गए होंगे। अमीर भाई ये कितने मंथ का है? यार ये 3.5 महीने का हो गया। ठीक है, इसकी 2 वैक्सीनें हो चुकी हैं। ठीक है, कार्ड इसका अवेलेबल है। ठीक है, और बड़ा एक्टिव लोग है। ठीक है, और अभी तो माशा बच्चा ना 3.5 महीने का, अब इसे कब का कार्ड भी बन गया। ठीक है। अब ये कितने का मिल जाएगा? यार इसकी जो है ना प्राइस में 50,000 की डिमांड है। और मिलेगा कितने का ये? मिलेगा ये फाइनल 45,000 का। यानी कि भाई का देना है जी 40,000 रुपये का। मैं समझ गया, 45,000 40,000 रुपये का। मोबाइल नंबर बताए अपना। 0309 0309 6019 6019 456। और वो लेबरा के 2 बच्चे रह गए हैं, वो दोनों मेल हैं? 2 बच्चे पड़े हैं, मेल है दोनों, एक मेल है, एक फीमेल है। यानी जोड़ा है? हाँ जोड़ा है। और ये जोड़ा कितने का मिल जाएगा? जोड़ा कितने का मिलेगा? जोड़ा आपको मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ 50,000 रुपये का। 50,000 रुपये का, 25,000 रुपये का। यानी कि एक भालू भी दिखा दे। यानी मेरी तरफ से जी रिकमेंडेड जो ये लेबरे का है ना, ये आप इनसे ले सकते हैं 45 में पेयर। अगर ये पेयर कोई लेता है, अगर कोई मेल और फीमेल लेता है तो 25-25 की ले सकते हैं। अगर कोई पेयर लेता है तो फिर ले सकते हैं। बच्चा गंदा हो गया। लेब्राडोर का बच्चा है जी, फोन कलर के अंदर। और ये कितने का है बॉस? ये मैं सिर्फ 30,000 रुपये का बच्चा है। 30,000 रुपये का। और मैं 25 तक ये भी फाइनल दे दूँगा। 25,000 वो कह रहे हैं। 20,000 रुपया करना है फिर आप, बस देना है, बस दे दें। ये वाला बच्चा 25,000 रुपये का देना है। इसकी 2 वैक्सीनें हुई है। आज आप दे ही दें। और बच्चे का हेड तो देखिए जरा आप। बस ठीक है, 20,000 रुपये में आपने देना है। मोबाइल नंबर अगेन बताएं। ये बच्चा 25,000 रुपये का फाइनल मिलेगा। यार 20,000 रुपये 20 करना है इसको। इसको मैं नीचे छोड़ देने क्योंकि ये बड़ा एक्टिव है, भाग जाएगा। मोबाइल नंबर बताएं। 0309 0309 6019 6019 456। 456। गोल्डन रिट्रीवर के बच्चे भी पड़े हुए हैं, वो भी मैं आपको कहते हैं दिखा वो दूंगा। बस नहीं चाहिए, अच्छा चाहिए, जिसको चाहिए होगा वो रब्ता करेगा। वो रब्ता कर लेगा, वो आप वीडियो भेज दीजिएगा। वीडियो में मेंशन हो रहा है इमरान भाई, आज बहुत मॉडल लग रहे हैं। वीडियो में मेंशन हो रहा है भाई। चाचू बाहर निकालो, बाहर निकालो। नहीं वो गद्दी नस्ल है ना? गद्दी सैड बर्नार्ड सैड बर्नार्ड है जी। और ये क्या बात है जी, सैड बर्नार्ड निकाले, वो भी निकाले। अच्छा चाचू क्या डिमांड कर रहे हैं? दोनों मेल और फीमेल है या जोड़ा है? एक फीमेल और मेल जोड़ा है। क्या डिमांड कर रहे हैं जोड़े की? 25,000 रुपया जोड़े की डिमांड है। और मिलेगा कितने का? 20,000 रुपया कह रहे हैं, लेकिन मेरी तरफ से 15,000 रुपये तक रिकमेंडेड है। नहीं करना। तो यार कर लो। अच्छा मोबाइल नंबर बताओ। 0305 51 28 55 53 28 042। ले जी मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। जिस भाई को भी चाहिए हो कॉल करके रब्ता करके आप इनसे ले सकते हैं। दोस्तों शौक कर लें ब्लैक लेब्राडोर का, और बहुत ही कमाल की हाइट के अंदर है। और ये भाई लेके आए हैं हमारे ये प्यारे भाई, आप अक्सर इनको वीडियो में देखते होंगे, इनका अपना चैनल है। ये बहुत प्यारे भाई हैं, चीज़ बहुत ही आला लेके आते हैं। ये हाइट बड़ी प्यारी है, फुल ब्लैक है। ये इसका नाम है जी जैक, इन्होंने बताया। एज इसकी तकरीबन 1.5 साल है जी 1.5 साल 1.5 साल एज है। वैक्सीन आपने की हुई है खुद? वैक्सीनेशन कंप्लीट हम खुद करते हैं। वैक्सीन आप खुद करते हैं? अच्छा सर इसकी क्या डिमांड कर रहे हैं? डिमांड सर इसकी बहुत नॉर्मल सी है, क्योंकि आपको पता चीज बहुत रेयर है। ये हाँ जी, ब्लैक कलर में, ब्लैक कलर, फुल ब्लैक है। बिल्कुल नहीं है इसको। बिल्कुल हो गया। ठीक है जी। 79 सी डिमांड है 35,000। 35,000। अब आप ये बताएं हमारे चैनल के लिए स्पेशल डिस्काउंट क्या हो जाएगा? आपके चैनल पे सर 5,000 रुपए की लेस करेंगे, 30,000 में दे देंगे। यार आपने हमारे लिए लाहौरी डॉग मार्केट के लिए इसको करना है 25 का। ये सिर्फ हमारे लिए करना है, आप स्पेशल 25 में दे देंगे। 25 आपके कहने पे का। मेहरबानी, बहुत मेहरबानी। मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा। जिस भाई को भी जैसे मर्जी इसको करो। क्या बात है जी, जैक कलर का, जैसे मर्जी उठाओ। क्या बात है जी, जैक इसका नाम है, फुल ब्लैक है। 25,000 उन्होंने ऑफर लगा दी है। जिस भाई को भी चाहिए हो कॉल करके रब्ता करके आप इनसे ले सकते हैं। दोस्तों शौक कर लो, पूडल है ना, ये पूडल का शौक कर लो जी। ये फीमेल वाइट वाली फीमेल है
और ये ब्लैक मेल है, ब्लैक मेल है जी, वाइट वाली फीमेल है। और ये पीछे इसकी ठीक है, अभी ये हीट पे आ गई है। कितने मंथ के हैं यार ये? नहीं 1.5 साल के है। ओहो शोर चेक करो जी। अच्छा जी यार ये बॉस क्या इसकी डिमांड कर रहे हो पेयर की? पेयर 40,000 रुपये का, ठीक है। और ये मिलेगा कितने का फाइनल? 35,000 रुपये का मेल कह रहे हैं जी, 1.5 साल का। और वो पूडल है, वो लेट गई है, बिल्कुल रेस्ट कर रही है, मेल खड़ा हुआ है। सर मोबाइल नंबर बताएं अपना। 0303 41 86 545। ले जी मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, जिस भाई को भी चाहिए हो कॉल करके रब्ता करके आप इनसे ले सकते हैं 35,000 रुपये में। दोस्तों शो कर लो, ये भी वाइट है और इसके साथ ये ब्लैक है। अच्छा जी मेल ब्लैक है या वो फीमेल कौन सी है? मेल ब्लैक है, मेल हमेशा काला ही होता है। और फीमेल वाइट है और मेल जो है वो फुल ब्लैक है। ये पूडल है, पूडल है ना? अच्छा बॉस ये कितने साल के हैं? 8 महीने के हैं। और क्या यार इसकी आप वो कर रहे हैं, डिमांड क्या कर रहे हैं? 30,000 एक की, 60,000 रुपये का जोड़ा। और ये जोड़ा ही किसी का लेना हो तो फाइनल कितने का होगा? फाइनल 60 है यार। कोई स्पेशल हमारे चैनल के लिए स्पेशल डिस्काउंट? 50,000 रुपये का जोड़ा कह रहे हैं जी, ब्लैक एंड वाइट के अंदर है जी, ये पूडल के अंदर। अब आपने इनसे कमी पेशी करवानी है। मोबाइल नंबर बताएं सर अपना। 0306 63 04 031। ले जी मोबाइल नंबर आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, जिस भाई को भी चाहिए हो कॉल करके रब्ता करके आप इनसे ले सकते हैं।